और ये क्या है बच्चों? ये है कुकू। कुकू, जिसे हिंदी में कहते हैं कोयल। कोयल। ये क्या है बच्चों? ये है पीकॉक। पीकॉक, जिसे हिंदी में कहते हैं मोर। मोर। ये क्या है बच्चों? ये है स्वान। स्वान, जिसे हिंदी में कहते हैं हंस। हंस। और ये क्या है बच्चों? स्पैरो। स्पैरो, जिसे हिंदी में कहते हैं गौरैया या फिर चिड़िया।